हेलो प्यारे बच्चों, आज हम जो कहानी पढ़ेंगे उसका नाम है और खर्राटे रुक गए। इसके लेखक हैं शीतल पॉल और इसके चित्रकार हैं निखिल खत्री। इस बंद इमारत में कौन इतनी जोर जोर से खर्राटे ले रहा है? सभी जानवर हैरान और परेशान हैं। किताब खोलकर आप भी उसमें कूद जाइए और उनके साथ इस रहस्य का पता लगाइए। ओहो, कौन सो रहा है इस कमरे के अंदर? पेड़ पर बैठी चिड़िया ने पूछा। कौन भर रहा है इतनी जोर से खर्राटे? गिलहरी ने भी खिड़की से झांकते हुए पूछा। तितलियों ने भी खिड़की के अंदर झांकने की कोशिश की। सभी कान बंद करके बैठ गए। मेंढक ने खिड़की के पास फुदकने की कोशिश की। वह भी जानना चाहता था कि कौन सो रहा है अंदर। बंदर बोला, मैं पता कर सकता हूँ। वाह, तो जाओ पता करो कौन सो रहा है अंदर। जोर लगाकर हैया! बंदर ने अपनी पूंछ संभाली और पूरी जान लगाकर दरवाजे की कुंडी खोली। किताबों के ढेर के नीचे बंदर दब गया। खर्राटों की आवाज अभी भी आ रही थी। वाह, किताबें! मोटी किताब, पतली किताब, नई किताब, पुरानी किताब, कैसी कैसी होती किताब। पर यह सब क्यों है सोती किताब? कोई पढ़ नहीं रहा था इन किताबों को, इसलिए ये सो गईं और जोर जोर से खर्राटे भरने लगीं। मैं भी किताब पढ़ूंगी, गिलहरी ने कहा। मैं भी किताब पढ़ूंगा, मेंढक ने कहा। जैसे जैसे सब किताबों को पढ़ने लगे, वैसे वैसे किताबें जागने लगीं और खर्राटे रुक गए। मुझे यह वाली किताब पढ़ने दो। बंदर ने खाना पकाने के बारे में किताब उठा ली। और ये क्या? तो आप सब बताइए बच्चों कि बंदर के साथ क्या हुआ। तब तक के लिए बाय।